जी हाँ दोस्तों, सर्दी का मौसम स्टार्ट हो गया और सर्दी के मौसम में घर से बाहर निकलने पर ठंड महसूस होने लगती है, घर के भीतर ठंड महसूस होने लगती है, जिसके कारण से जुकाम, बुखार, खाँसी जैसी समस्या आ जाती है। अगर आपको भी जुकाम, बुखार, खाँसी जैसी समस्या आ गई है, तो ये नुस्खा अपनाएँ। आपको क्या करना है, 1 गिलास दूध लेना है, उसमें थोड़ा-सा हल्दी डालना है, थोड़ी-सी अदरक डालना है, 4-5 तुलसी के पत्ते डालना है, आधा चम्मच घी डालना है और 4-5 काली मिर्च डालना है। इन सारी का एक काढ़ा तैयार कर लें, जिस तरीके से चाय बनाते हैं, उस तरीके से उबाल लें। जब उबाल कर आधा गिलास रह जाए, उसको छान कर घूँट-घूँट कर पी लें। आपके पास ठंड नहीं आएगी और खाँसी, जुकाम, बुखार से छुटकारा मिल जाएगा। धन्यवाद।